तो यार गाइस हम लोग जा रहे हैं राजिम से निकलकर गंगरेल डैम की ओर। स्क्रीन पे देख सकते हैं आप लोग, और वहाँ पे फुल मस्ती करने वाला है। लास्ट तक देखना वीडियो, बहुत मज़ा आता है। बरसात के टाइम में कुछ ऐसा नज़ारा होता है, लेकिन हम लोगों को विदाउट सीजन में थे तो ऐसा कुछ देखने को नहीं मिला। बहुत शांत था वहाँ का पानी, और बोटिंग किया है। डैम के ऊपर कुछ काम चल रहा था तो वहाँ जा नहीं पाए हम लोग। लड़की पुलिस बुला लेगी तो यहाँ तेरा कर लेगा हैंडल। जिसको अपनी जान आई चुपचाप वो फ्लोर पे आए, फ्लोर पे नाचे गाए, निकले निकले नाचे गाए। Me warm you up, oh baby please, let me love you much. Baby, baby, don't be cold, I will warm you. Every day I reach out swing as a high, baby. Let me warm you up. Let me love you much. Baby, don't hold back, yeah. हिलाओ। बंद हो गया। तो गाइज जब भी यहाँ आए आप लोग बोटिंग करना ना भूले। यहाँ पे बोट को बीच पानी में खड़े करके डांस कराया जाता है, बहुत मज़ा आता है भाई। फिर उसके बाद जो हुआ, ओ भाई साहब हालत ख़राब हो गई हम लोगों की। बैठ जा।
तो यार गाइज वहाँ पे ऐसा वैसा कुछ नहीं हुआ, बहुत मज़े किए हैं। और आप लोग भी जब भी जाएं मस्ती करें फुल।